गौतम बुद्ध होने से पहले जब वो युवराज थे, जब उन्होंने घर छोड़ा, तो परिवार वगैरह को सबको छोड़ करके वो जंगलों में भटके, ज्ञान प्राप्त करा और उन्होंने ज्ञान प्राप्त करके जब उन्होंने भिक्षु संघ का निर्माण किया और उसके बाद फिर वो अपने घर वापस गए और उनके परिवार, फिर उनकी पत्नी, माँ, उनका खुद भाई आनंद, वो तमाम फिर उनके भिक्षु संघ का हिस्सा बने, उनके साथ उन्होंने काम किया, उन्होंने इच्छा जाहिर की, सब अपने परिवार को ही, वो इंसान है ना, वो भी तो नागरिक है, वो चाहते हैं काम करना। जैसे बहन जी ने अपना सब कुछ छोड़ करके वो एक वनवास ले लिया था और पूरी तरीके से उन्होंने सब छोड़ छाड़ करके बहुजन राजनीति को शक्ति दी, उसको अपना पूरे खून से सींचा, अपने पसीने से सींचा। तो जब वो शक्ति में आ गई तो उसके बाद फिर उनके परिवार जब उनके पास आ गए, वो उनके अपनी बहन के साथ काम करना चाहते हैं, अपनी बेटी के साथ काम करना चाहते हैं, अपनी बुआ के साथ काम करना चाहते हैं। तो हर्जा क्या भाई, अगर वो राजनीति में आके सड़क पे काम कर रहे हैं, अगर गौतम बुद्ध अपने परिवार को ला सकते हैं अपने भिक्षु संघ में, तो बहन कुमारी मायावती क्यों नहीं ला सकती? वो कौन सा क्राइम कर रही है? वो कौन सा उनको सोने का चम्मच दे रही है? वो कौन सा सोने का बिस्तर दे रही है, सोने के महल दे रही है? और ऐसी बुआ, बताओ उसको, उस लड़के को जिसने जीवन में कभी उसके पसीना नहीं आया होगा, कभी गाड़ी से नहीं उतरा होगा, उसको उतार के 45 डिग्री टेम्परेचर में भेज दिया, ऐसी बुआ तो पहली बार देख के बताओ। तो कम से कम गौतम बुद्ध ने पसीनों में तो नहीं भेजा, वो तो बना लिया था उन्होंने भिक्षु संघ, उनकी जिम्मेदारियां थी। अगर बहन जी ने अगर आकाश आनंद को जिम्मेदारी दी थी तो कौन सा ये कर दिया, कौन सा परिवारवाद हो गया? और हम तो चाहते हैं कि हर परिवार के बच्चे आए, भेजो भाई, बहुजन मूवमेंट को जरूरत है, भेजो। इसलिए आगे से मुझे उम्मीद है कि इस तरह के लोग बहन जी के ऊपर परिवारवाद का वो नहीं लगाएंगे लाल। अशोक जी, जिस तरीके से आपने बताया कि आकाश आनंद ने हरियाणा के अंदर जो एंट्री मारी है, उससे मनुवादी व्यवस्था के लोग, या यूं कहें खट्टर सरकार जो है, वह उसके दांत खट्टे करने का काम किया है। तो क्या लगता है जब उत्तर प्रदेश के अंदर आकाश आनंद की एंट्री होगी तो किस तरीके का परिवर्तन देखने को मिलेगा? देखिए, हलचल तो मच गई है, जबरदस्त हलचल मच गई है पूरे देश में। आज आकाश आनंद को बच्चा जानता है और जिस तरह से अभी तो खट्टर सरकार, खट्टर और दूसरे सट्टर, जो दूसरे मनुवादी कांग्रेसी, और इन दोनों के बिल्कुल पैर उखड़ गए। वहां पर आज ही मुझे खबरें मिली, वहां से फोन आए बहुत सारे, पूरे प्रशासन, पूरा बौखलाहट मच गई है कि कहां से आ गए। तो अब आकाश आनंद अभी 4-5 दिन वहां पर रहेंगे, 28 तारीख तक वहां पर रहेंगे, पूरे के पूरे वहां पर पूरे इलाकों में जाएंगे जहां जहां उनके शेड्यूल्ड हैं। उसके देखिए अभी क्या है कि अभी जो 4 राज्य हैं वो पहले टारगेट पर हैं, जो 24 से पहले आने वाले हैं, अभी 2 महीने में जिनके चुनाव हैं। तो आकाश आनंद जी को बहन जी ने स्पेशल तौर पे यहाँ के लिए ड्यूटी लगाई है कि ये 4 राज्य हैं, जीतने, यहाँ पार्टी को शक्ति में लाना है। इसमें ज्यादा वोट भी चाहिए, विधायक भी ज्यादा चाहिए, वोट परसेंटेज भी ज्यादा चाहिए, पार्टी के कैडर को भी ऊपर उठाना, लीडरशिप भी चाहिए। और उसके तुरंत बाद फिर ये 4 राज्यों के बाद होगा हरियाणा का चुनाव। 2024 के लोकसभा से जस्ट पहले हरियाणा का चुनाव होगा, इसलिए आज हरियाणा में कदम रख दिया, वहां पर पूरी ताकत बनानी है, वहां पर पूरा प्रचार करना है। लेकिन ये 4 राज्यों के चुनाव के बाद फिर एंट्री होगी आकाश आनंद जी की उत्तर प्रदेश में, जिसके लिए लोग आंखें बिछाए इंतजार कर रहे हैं। देखिए, कल मुझे नोएडा में बुलाया इसी चक्कर में, कल मैं नोएडा में रहूंगा, कल मुझे नोएडा में बुलाया वहां के लोगों ने, हमारे लोगों ने, उन्होंने कहा कि सर आप आ जाओ, आकाश आनंद जी का कार्यक्रम लेना। लोग मुझे फोन कर रहे हैं, मुझे मुरादाबाद से फोन आ रहे हैं, मुझे बरेली से फोन आ रहे हैं, सर आकाश आनंद जी का हमारे यहाँ भी प्रोग्राम ले लो। पूरे उत्तर प्रदेश के अनेक इलाकों से फोन आ रहे हैं कि आकाश आनंद जी का प्रोग्राम ले लो। वहां लोग नजरें बिछाए बैठे हैं, पलके बिछाए बैठे हैं, आकाश आनंद जी की एक झलक पाने को, उनसे मिलने को, उनकी सुरीली आवाज सुनने के लिए बेचैन हो उठे हैं। जैसे ही कारवां आकाश आनंद जी का ये 4-5 राज्य जीत करके जब उनका रथ उस तरफ बढ़ेगा, बहुजन रथ जब उस तरफ बढ़ेगा, उत्तर प्रदेश की सीमा में जब घुसेगा, तो मैं कल्पना कर सकता हूँ कि उत्तर प्रदेश में क्या भारी उलटफेर होना है। वो सिर्फ मैं सोच करके ही मेरे मन में एक अजीब सी कंपन हो रही है कि वो क्या मंजर होगा कि जब उत्तर प्रदेश में तमाम बहुजन उलट पुलट होने वाले हैं आकाश आनंद जी के स्वागत में, एक विजयी नेता के स्वागत में होने वाले हैं। तो ये मुझे अभी से, मतलब मैं उन ख्यालों में पहुंच गया, आपने मुझे वहां पहुंचा दिया, क्योंकि अभी पहुंचाना नहीं था, अभी थोड़ा सा दूर है पिक्चर, लेकिन बिल्कुल रोमांच पूरी तरह से भरा हुआ है और लोग इंतजार कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश में स्थिति बहुत जबरदस्त तरीके से वेलकम होने वाला है आकाश आनंद जी का। और लोग देखिए, परिवारवाद पे मैं एक बात और कहना चाहता हूँ, इनको थोड़ा इनका दिमाग साफ थोड़ा सा कर देता हूँ मैं एंड में, आखिरी में। देखिए, जब गौतम बुद्ध होने से पहले जब वो युवराज थे, जब उन्होंने घर छोड़ा, तो परिवार वगैरह को सबको छोड़ करके वो जंगलों में
भटके, ज्ञान प्राप्त करा और उन्होंने ज्ञान प्राप्त करके जब उन्होंने भिक्षु संघ का निर्माण किया और उसके बाद फिर वो अपने घर वापस गए और उनके परिवार, फिर उनकी पत्नी, माँ, उनका खुद भाई आनंद, वो तमाम फिर उनके भिक्षु संघ का हिस्सा बने, उनके साथ उन्होंने काम किया। उन्होंने इच्छा जाहिर की, सब अपने परिवार को ही, वो इंसान है ना, वो भी तो नागरिक है, वो चाहते हैं काम करना। जैसे बहन जी ने अपना सब कुछ छोड़ करके वो एक वनवास ले लिया था और पूरी तरीके से उन्होंने सब छोड़-छाड़ करके बहुजन राजनीति को शक्ति दी, उसको अपना पूरे खून से सींचा, अपने पसीने से सींचा। तो जब वो शक्ति में आ गई, तो उसके बाद फिर उनके परिवार जब उनके पास आ गए, वो उनके अपनी बहन के साथ काम करना चाहते हैं, अपनी बेटी के साथ काम करना चाहते हैं, अपनी बुआ के साथ काम करना चाहते हैं, तो हर्जा क्या भाई? अगर वो राजनीति में आके सड़क पे काम कर रहे हैं, अगर गौतम बुद्ध अपने परिवार को ला सकते हैं, अपने भिक्षु संघ में, तो बहन कुमारी मायावती क्यों नहीं ला सकती? वो कौन सा क्राइम कर रही है? वो कौन सा उनको सोने का चम्मच दे रही है? वो कौन सा सोने का बिस्तर दे रही है, सोने के महल दे रही है? और ऐसी बुआ, बताओ उसको, उस लड़के को जिसने जीवन में कभी उसके पसीना नहीं आया होगा, कभी गाड़ी से नहीं उतरा होगा, उसको उतार के 45 डिग्री टेम्परेचर में भेज दिया, ऐसी बुआ तो पहली बार देख के बताओ। तो कम से कम गौतम बुद्ध ने पसीनों में तो नहीं भेजा, वो तो बना लिया था उन्होंने, भिक्षु संघ उनकी जिम्मेदारियां थी। अगर बहन जी ने अगर आकाश आनंद को जिम्मेदारी दे दी तो कौन सा ये कर दिया, कौन सा परिवारवाद हो गया? और हम तो चाहते हैं कि हर परिवार के बच्चे आए, भेजो भाई, बहुजन मूवमेंट को जरूरत है, भेजो। इसलिए आगे से मुझे उम्मीद है कि इस तरह के लोग बहन जी के ऊपर परिवारवाद का वो नहीं लगाएंगे लालच। जी, परिवारवाद नहीं लगाएंगे और लगातार जिस तरीके से आपने बताया कि राजस्थान के अंदर आकाश आनंद ने जिस तरीके से कार्य करा और जिस तरीके से हरियाणा के अंदर उन्हें लगातार कार्य कर रहे हैं और इधर दोहरी राजनीति के तहत बसपा सुप्रीमो बहन कुमारी मायावती ट्विटर पे भी लगातार आरक्षण पे, महिलाओं के आरक्षण पर बात कर रही हैं और उन्होंने बहुत अच्छे से विश्लेषीकरण करा है। तमाम लोगों को ये सुन लेना चाहिए और समझ लेना चाहिए। जो बसपा सुप्रीमो बहन कुमारी मायावती ने जिस तरीके से विश्लेषीकरण करा है, उन्होंने साफ-साफ अंदाज में कहा है कि बीजेपी हमें कुछ भी देने वाली नहीं है और उन्होंने बताया कि बीजेपी ने जिस तरीके से आरक्षण बाँटा है, वह आरक्षण आने वाले 10-20 साल तक भी हमें नहीं मिलने वाला है। तो यह समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो बसपा सुप्रीमो बहन कुमारी मायावती है, वह लगातार अपनी राजनीति पे, बहुजनों की राजनीति पे हमेशा नंबर 1 मानी जाती हैं और कांग्रेस का लगातार दबाव है। सोशल मीडिया पे आप देखेंगे, कांग्रेस का लगातार दबाव है। आप देखेंगे कोई भी स्टेटमेंट, कोई भी ऐसा असंवैधानिक स्टेटमेंट नहीं आ रहा है कांग्रेस की तरफ से, जो आना चाहिए। हमेशा विपक्ष जो है वह वार करती रहती है, लेकिन बहन जी के ऊपर कोई भी इस तरीके का वार नहीं है। उनकी सारी बातों को एप्रिशिएट किया जा रहा है। यहाँ तक कि सपा नेता अखिलेश यादव जी ने भी बहन जी के आरक्षण को लेकर उनके जैसा ही ट्वीट साझा करा है, यानी कहीं न कहीं समर्थन दिखाई देता है। ये कुछ ऐसे आदेश होते हैं या यूँ कहें कि इस तरह की कुछ बातें होती हैं जो कुछ हिडन तरीके से एक-दूसरे को सपोर्ट करते हैं। लेकिन देखना यह है कि 2024 के अंदर कौन किसके साथ गठबंधन करता है। बहन जी अकेले चुनाव लड़ेंगी, लेकिन बहुजनों को अपने वोट के अधिकार को समझना बहुत ज़रूरी है और बाबा साहब ने आपको वोट का अधिकार दिया है और एक वोट का अधिकार ही आपको जिता सकता है। आपको यह सोचना है कि आपको वोट कहाँ डालना है, क्योंकि बाबा साहब डॉक्टर बी.आर. अम्बेडकर ने भी कहा था स्पीच नंबर 113 में, मैं कोशिश करता हूँ कि हर एक स्टेटमेंट में अपनी बताऊँ, बहुजनों के अपने मौलिक अधिकार हैं, मैं कहीं भी अपनी वोट को डाल सकते हैं, लेकिन बाबा साहब के स्टेटमेंट को हमेशा ध्यान रखना चाहिए। और बाबा साहब का एक स्मरण भी मैं यहाँ पे सुना देता हूँ। बाबा साहब से जब नेहरू पटेल जी ने कहा कि भई तुम्हारे लोग तो हमारे छोटी-छोटी इस वोट का अधिकार से क्या मिलेगा? तो उन्होंने कहा कि मेरे वोट के अधिकार से अब बेटा रानी के पेट से पैदा नहीं होगा, वोट के अधिकार से पैदा होगा। तो उन्होंने कहा कि इस वोट को तो हम लोग आराम से खरीद लेंगे, लेकिन बाबा साहब मुस्कुरा दिए। उन्होंने कहा कि जिस दिन ये मेरे बहुजन समाज के लोग अपने वोट के अधिकार को समझ गए तो तुम्हारी सत्ता 1 मिनट में पलट के रख देंगे। और हकीकत बात यही है कि अगर बहुजन समाज के 85% लोग चाहें तो सिर्फ 1 दिन के अंदर अपनी सरकार बना सकते हैं। वो किसकी सरकार बनवाएँगे, ये आने वाला समय ही बताएगा। अशोक अज्ञानी जी, मैं आपका बहुत-बहुत धन्यवाद करूँगा जो आपने विश्लेषीकरण करा और बहन जी के बारे में हमारे तमाम जितने भी आरोप थे, उन तमाम आरोपों को आपने खारिज किया और जिस तरीके से आपने खारिज करा, उसी तरीके से बहन जी के ऊपर भी जितनी भी उनके ऊपर क्लेम थे, वह निष्कासित हो चुके हैं और वो क्लियर हो चुके हैं। मैं धन्यवाद करूँगा आपका जो आपने इस अहम चर्चा पे हमारे साथ बात करी और जितने भी साथी हमें देख रहे हैं, अगर वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और कोशिश करें कि अगर आप बसपा को जिताना चाहते हैं या बहुजन मूवमेंट की ताकत बनाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, अपने विचार हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर साझा करें।
धन्यवाद सर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।